अस्सलामुअलैकुम ब्यूटीफुल फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अपना कार्जन 786। आज हम जिस गाड़ी का रिव्यू करें ये है टोयोटा करोला अल्टिस 1.8 2006 मॉडल है और गाड़ी फॉर सेल है। तो आपको मैं गाड़ी की फ्रंट से लुक दिखाता हूँ। तो आप फ्रंट से गाड़ी देख लें, फ्रंट लाइट राइट साइड वाली, या आप बम्पर देख लें नीचे से गाड़ी का। इस पर हल्का सा डेंट वगैरह है, टोटल जेन्युइन नहीं है गाड़ी, हल्की फुल्की टचिंग में। ये फ्रंट ग्रिल आप देख लें, 2006 मॉडल और लाहौर की रजिस्ट्रेशन है गाड़ी की। ये लेफ़्ट साइड वाली लाइट देख लें आप, ये बम्पर आप देख लें लेफ़्ट साइड से। फॉग लाइट्स इंस्टॉल हैं, कंपनी फिटेड। अभी आपको मैं बोनट दिखाता हूँ, ये आप बोनट देख लें। बोनट भी गाड़ी का काफ़ी हमें नीट एंड क्लीन मिलने वाला है। आप विंड स्क्रीन देख लें, ये भी कहीं से टूटी नहीं हुई, बिल्कुल ओरिजिनल हालत में अपनी गाड़ी ब्राइट फ्रोथ है। ये विंड स्क्रीन आप देख लें। अभी हम गाड़ी लेफ़्ट साइड से देख लेते हैं। लेफ़्ट साइड से गाड़ी कुछ इस तरह के हमें लुक प्रोवाइड करती है, 2006 मॉडल अल्टिस 1.8। ये लेफ़्ट साइड वाला फ्रंट फेंडर, ये फ्रंट फेंडर पर डेंट है हल्का सा। ये फ्रंट फेंडर आप देख लें। फ्रंट टायर कंडीशन, इस गाड़ी में हमें अलॉय मिल जाते हैं आफ्टर मार्केट। ये फ्रंट डोर सिंगल साइड वाला, ये आप नीचे से गाड़ी देख लें। ये आपको मैं गाड़ी की रूफ दिखाता हूँ, ये रूफ आप देख लें, इस पर भी कोई डेंट कोई स्क्रैच वगैरह नहीं है। ये आप रूफ देख लें। ये बैक डोर, ये ऊपर से, ये नीचे से आप डोर देख लें। ये साइड स्कर्ट कंपनी फिटेड है। ये बैक फेंडर, इस पे भी कोई डेंट कोई स्क्रैच वगैरह नहीं है। ये बैक रेयर टायर, ये टायर कंडीशन। अभी हम गाड़ी पीछे से देख लेते हैं। पीछे से गाड़ी कुछ इस तरह के हमें लुक प्रोवाइड करती है, टोयोटा कोरोला अल्टिस 1.8 2006 मॉडल। पीछे से गाड़ी कुछ इस तरह की लगती है। या आप बैक विंड स्क्रीन देख लें, ये भी कहीं से टूटी नहीं हुई। बैक ट्रंक, बैक बम्पर, इस पर भी हल्के से स्क्रैचेज हैं। ये लेफ़्ट साइड से गाड़ी देख लें पीछे से। अभी हम गाड़ी का राइट साइड वाला फेंडर देख लेते हैं। बैक रेयर टायर, ये टायर कंडीशन आप देख लें। ये बैक डोर, ये ऊपर से, ये नीचे से। इस साइड पर भी कंपनी फिटेड साइड स्कर्ट इंस्टॉल है। ये ड्राइवर साइड वाला डोर, ये भी आप देख लें। ये गाड़ी आप नीचे से देख लें, बिल्कुल नीट एंड क्लीन। ये फ्रंट फेंडर राइट साइड वाला, फ्रंट टायर कंडीशन। अभी आपको मैं गाड़ी फ्रंट से दिखाता हूँ। राइट साइड से कुछ इस तरह की गाड़ी लगती है हमें। अभी हम गाड़ी का इंटीरियर देख लेते हैं। गाड़ी का इंटीरियर मॉडल के हिसाब से हमें काफ़ी ज़्यादा नीट एंड क्लीन मिलने वाला है। ये पावर विंडो के स्विचेस आप देख लें। स्टीयरिंग व्हील, ये स्पीडोमीटर गाड़ी का। अभी आपको मैं डैशबोर्ड दिखाता हूँ। ये डैशबोर्ड के आप डीप लुक देख लें, ये भी हमें काफ़ी नीट एंड क्लीन मिलने वाला है गाड़ी का। ये विंड स्क्रीन आप देख लें अंदर से। ये सिंगल साइड वाली सीट, सिंपल मल्टीमीडिया। ये गाड़ी में 5 गियर शिफ्ट और 1 रिवर्स के साथ मिलती है मैनुअल। ये ड्राइवर साइड वाली सीट, इस पर भी आफ्टर मार्केट सीट कवर इंस्टॉल है। ये इंटीरियर को आप ओवरव्यू देख लें। अभी हम गाड़ी की बैक सीट की स्पेस देख लेते हैं। ये बैक डोर आप देख लें, ये भी हमें काफ़ी नीट एंड क्लीन मिलने वाला है। ये बैक सीट्स, ये काफ़ी कंफर्टेबल सीट्स हैं। इस गाड़ी में सिटी में 3 एडल्ट इजीली ट्रैवल कर सकते हैं और लॉन्ग पर भी ऐसा ही है। ये आपको मैं गाड़ी की रूफ दिखाता हूँ।
ये आप प्रूफ देख लें, ये भी कहीं काफ़ी नीट एंड क्लीन है। ये बैक विंड स्क्रीन। अभी हम गाड़ी की ट्रंक स्पेस देख लेते हैं। इस गाड़ी में हमें ट्रंक स्पेस काफ़ी अच्छी मिलने वाली है। ये आप बैक डोर देख लें, इसके अंदर से ट्रंक स्पेस काफ़ी वाइड मिलने वाली है इस गाड़ी में हमें। अभी हम गाड़ी का स्पेयर व्हील देख लेते हैं। गाड़ी में हमें स्पेयर व्हील भी मौजूद है, ये भी साथ ही मिलता है कंपनी फिटेड। हम गाड़ी का इंजन देख लेते हैं। इस गाड़ी में हमें 1800 सीसी वाटर कूल्ड इंजन मिल जाता है। अभी आपको मैं इंजन पार्ट्स की डीप लुक दिखाता हूँ, कि आप इंजन पार्ट्स की डीप लुक देख लें। जहाँ तक इस गाड़ी की फ्यूल एवरेज की बात की जाए तो ये सिटी में 13 से 14 किलोमीटर देने की सलाहियत रखती है और लॉन्ग पे 15 से 16 किलोमीटर देने की सलाहियत रखती है ईजीली। आप इंजन पार्ट्स की डीप लुक देख लें। अगर आज की मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ दिए गए बेल आइकन को दबा लें, ताकि मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिलती रहे। या आप रेडिएटर देख लें गाड़ी का। गाड़ी का इंजन भी हमें मॉडल के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा नीट एंड क्लीन मिलने वाला है। या आप बोनट देख लें, अंदर से बिल्कुल सील बाई सील है, कहीं से सील नहीं टूटी हुई। इस गाड़ी की डिमांड वीडियो के एंड में शो हो जाएगी। थैंक्स फॉर वाचिंग माय वीडियो। ओके बाय, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।